साउंड इफेक्ट, जिससे एक वीडियो बहुत ज्यादा इमेजिंग और इंटरेस्टिंग हो जाती है। और मैं अपनी वीडियोज में सारी साउंड इफेक्ट यूट्यूब से उठा के यूज करता हूँ, लेकिन आज मैं खुद घर पे ही अलग अलग तरीके से साउंड इफेक्ट बनाने वाला हूँ और लास्ट में उससे एक फाइनल प्रोडक्ट। तो सबसे पहले मैंने घर पे ही बहुत सारी अलग अलग चीजों से साउंड इफेक्ट बनाने का ट्राई कर रहा, जैसे इस पेपर को फाड़ते हुए और इसकी बॉल बनाते हुए। फिर मैंने ग्लास लिया और उसके ऊपर चम्मच से मारकर इसके साउंड रिकॉर्ड कर, फिर टेप को खोलते हुए साउंड और साथ में डिब्बे को बजाते हुए, और इसके बाद चुटकी के लिए अपने हाथ से बजाकर रिकॉर्ड किया, और फिर लास्ट में बारिश को होते हुए उसके साउंड को रिकॉर्ड किया। फिर थोड़ी सी एडिटिंग के बाद तैयार है हमारा फाइनल प्रोडक्ट।